الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم تفقهنا في القرآن اللهم تفقهنا في الدين آمين. درس قرآن مجید میں آپ سبھی کا تہے دل سے خیر مقدم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے آپ کی خیریت جاننا چاہیں گے, کیسے آپ سبھی لوگ. اللہ رب العالمین سے امید ہے کہ آپ سبھی بخیر و عافیت ہوں گی, اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ سبھی بخیر و عافیت رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے, آپ کی صحت کی حفاظت کرے, اور کرونا وائرس COVID-19 سے آپ کی حفاظت کرے, اور اللہ تعالیٰ آپ کے اعمال صالحات اور ایمان میں اضافہ کرے. آمین. درس قرآن مجید میں آپ میں سے اکثر لوگوں کو پتہ ہوگا کہ جو سلسلے وار درس قرآن چل رہا ہے وہ ہے سورہ بنی اسرائیل کا, اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 65 تک ہم لوگوں نے لاسٹ ویک جانا تھا درس قرآن میں. تو آج جو درس پیش کیا جائے گا وہ آیت نمبر 66-72 انشاءاللہ پیش کیا جائے گا. تو اس سے پہلے کہ باقاعدہ آج کے درس کا آغاز کیا جائے, پچھلے ہفتے کا ایک کوئک سا ریویژن کر لیتے ہیں تاکہ وہ تسلسل بھی بن جائے اور آپ لوگوں کو ریکال ہو جائے. تو لاسٹ ویک ہم لوگوں نے آیت نمبر 60 سے لے کے 65 تک جانا تھا, تو اب ہم لوگ جانیں گے بہت مختصر میں آیت نمبر 60 سے 65 کا ریویژن, ترجمے سے کام چلائیں گے. آیت نمبر 60 میں تھا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور جب ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ کے رب نے لوگوں کا احاطہ کیا ہوا ہے اور نہیں بنایا ہے ہم نے اس مشاہدے کو جو ہم نے آپ کو دکھایا تھا مگر ایک فتنہ لوگوں کے لیے, اور اس درخت کو بھی جس پر قرآن میں لعنت وارد ہوئی ہے, یعنی زقوم کا درخت, اور ان باتوں سے ہم تو انہیں تنبیہ ہی کرتے ہیں مگر یہ تنبیہ ان کی سرکشی میں ہی اضافہ کیے جا رہی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے جو طرح طرح سے ان کو تنبیہات کی وہ اس سے اور زیادہ سرکش اور باغی ہو گئے. آیت نمبر 60 سے 65 میں آدم اور ابلیس کا واقعہ تھا. آیت نمبر 61 میں ہے, اور یاد کرو جب ہم نے کہا تھا فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو, تو ان سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں کیا. اس نے کہا کہ میں اس کو سجدہ کروں جس کو پیدا کیا تو نے مٹی سے. آیت نمبر 62 میں ہے کہ اس نے مزید کہا کہ ذرا دیکھ تو جو اس کو جس کو تو نے مجھے فضیلت دی ہے, اگر تو مجھے مہلت دے دے قیامت کے دن تک تو میں اس کی پوری نسل کو قابو میں کر کے چھوڑوں گا سوائے بہت تھوڑے سے لوگوں کے. تو ابلیس نے نہیں مانا تھا, اس نے تکبر کیا, انکار کیا,
और तो और अल्लाह ताला से मोहलत मांगी कि अगर आप ज़रा सी मुझे मोहलत दे दें क़यामत के दिन तक, तो मैं इन सब को पूरी तरह, इसकी पूरी नस्ल को बर्बाद करके छोड़ूंगा, उन पर छा जाऊंगा, उन पर बिल्कुल डोमिनेट हो जाऊंगा। आयत नंबर 63 में है कि अल्लाह ने फरमाया जाओ, यानी दफा हो जाओ, उसमें से जो कोई तेरी पैरवी करेंगे तो यकीनन तुम सब की सज़ा है जहन्नम, वाफर सज़ा। आयत नंबर 64 में है कि और तू फिसला ले जिस पर तेरा बस चलता है उनमें से अपनी आवाज़ से, और चढ़ा ला उन पर अपनी सवारों को और प्यादों को, और शरीक बन जा उनका मालों में और औलाद में, और उनसे वादे कर ले, और नहीं वादा करता उनसे शैतान मगर धोखे का। तो अल्लाह ताला ने मोहलत दे दी और कहा कि ठीक है, तू अपनी पूरी ताकत के साथ उन पर कोशिश अपनी कर ले, और उनका माल औलाद औलाद में शरीक बन जा, और उनसे जो चाहे वादे कर। और अल्लाह ताला ने वाज़े किया कि शैतान के जितने वादे हैं वो फरेब हैं, धोखा है। ये सब बातें वाज़े हो गई हैं, अब इबलीस से दोस्ती करने का कोई पॉइंट नहीं है हमारे पास। आयत नंबर 65 में है कि यकीनन मेरे बंदों में जो मेरे बंदों पर तुझे कोई इख्तियार ना होगा, और काफ़ी है तेरा रब बतौर कारसाज। तो अल्लाह सुब्हान तआला ने अपने बंदों को ख़ास करके बताया कि ठीक है, तू कोशिश कर ले जितनों को बहकाना है, लेकिन मेरे कुछ मखसूस बंदे होंगे, तेरी एक नहीं मानेंगे, और उन सभी के लिए अल्लाह ताला कारसाज बहुत काफ़ी है। ये था लास्ट वीक का रिवीजन आयत नंबर 65 तक का, 60 से लेके 65 तक का, और अब हम लोग आयत नंबर 66 ऑनवर्ड्स तफसील में जानेंगे आज इंशाल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آية نمبر 66 ہے ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله تمہارا رب وہ ہے جو چلاتا ہے تمہارے لئے کشتیوں کو سمندر میں تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو انہ کان بكم رحیما یقیناً وہ تم پر بہت ہی رحیم ہے। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ पर अपना फ़ज़ल याद दिला रहे हैं इंसानों को, पूरी इंसानियत को, आदम की औलाद को, कि वो अल्लाह ही तो है जो तुम्हारे लिए कश्तियों को समंदर में चलाता है, यानी मुसख़र कर दिया तुम्हारे लिए कश्तियों को कि वो समंदर में चल सकें और तुम उस पर सफ़र कर सको और फ़ज़ल तलाश कर सको। देखिए, जो बात फिर गई है वो तौहीद की तरफ फिर गई है, वहीं से तो शुरू हुई थी ना कि तौहीद की तरफ बुलाया जा रहा था और ये बिदक रहे थे, तो बीच में आदम और इबलीस का वाक़या बताकर वाज़े कर दिया गया कि जो तुम तौहीद से डेविएट हो रहे हो और हमारे रसूल की नाफरमानी कर रहे हो, उसकी कुछ भी वजह नहीं है सिवाय इसके कि तुम इबलीस ने जो प्रॉमिस किया था ना उसी के फेर में तुम आ गए हो, यानी इबलीस की और औलाद इबलीस से तुमने दोस्तियां कर ली हैं, जो तुमको बहका रहा है कि तुम रसूल की नहीं मानो और तौहीद पर नहीं चलो और फॉल्स गॉड्स एंड गॉडेसेस के जाल में फंसे रहो और अल्लाह ताला से दूर हो जाओ। तो अल्लाह ताला अब हाँ अपने इनामात, अपने जो फ़ज़ाइल हैं वो याद दिला रहा है, ताकि कभी डरा कर इंसान को हक़ की तरफ बुलाया जाता है, तो कभी उसको फ़ज़ाइल याद दिलाकर, अल्लाह ताला अपनी नियामतें याद दिलाकर अपनी तरफ पलटाना चाहता है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी नियामत का अल्लाह ताला जिक्र कर रहा है जो यूजुअली लोग सोचते नहीं हैं। अल्लाह ताला तो बहुत सारी नियामतें हम पर करता है, लेकिन हम लोग गौर नहीं करते। वो हर वक्त, हर लम्हा हम लोग हज़ार अल्लाह ताला की नियामतों से मुतवज्जो होते रहते हैं, और हज़ार कहना भी एक लिमिट इसको कर रहा है, अनगिनत नियमतों से फैज़याब होते रहते हैं हर लम्हा, लेकिन सोचते नहीं हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान हकीम में हमको मतलब दावत फ़िक्र भी दी है कि सोचो, तुम देखो, आंखें खोलो, देखो, और ये नियमतें अल्लाह ताला ने तुम पर कर रखी हैं। तो यहाँ पे कौन सी नियमत का जिक्र हो रहा है कि समंदर में जो सफ़र करना मुमकिन हो सका है तुम्हारे लिए, उस नियमत का जिक्र हो रहा है कि अल्लाह ताला फरमा रहे वही अल्लाह ही तो है तुम्हारा रब जो चलाता है तुम्हारे लिए कश्तियों को समंदर में ताकि तुम उसका फ़ज़ल तलाश कर सको। कभी आपने गौर किया है कि पानी इतना ह्यूज बॉडी
सीज एंड ओशन की इतना ज़्यादा सा पानी इतना गहरा भी होता है और उतने गहरे पानी में और समंदर में आसानी से कश्तियाँ चल सकती हैं। ये कितना, मतलब कभी गौर किया है कि हम इस पर कितनी आसानी से सफ़र कर लेते हैं? कश्तियाँ समंदर में कैसे चलती हैं? इसके लिए थोड़ा सा फिज़िक्स की तरफ आते हैं हम लोग। जो फिज़िक्स जिन्होंने पढ़ रखी है या जो अभी भी फिज़िक्स के स्टूडेंट्स हैं उनको बात आसानी से समझ में आ जाएगी, लेकिन मेरी कोशिश रहेगी कि आप सभी को समझ में आए। तो अब क्या चीज़ है जो समंदर के ऊपर या पानी वाटर बॉडी में कोई चीज़ फ्लोट कर सकती है और कोई चीज़ स्विम कर सकती है और बगैर डूबे, जबकि कुछ चीज़ें डूब जाती हैं? तो इसके लिए आर्किमिडीज़ प्रिंसिपल अगर आपने पढ़ा हो तो वो क्या है कि जब भी कोई चीज़ किसी लिक्विड में पार्शियली या तो कम्प्लीटली इमर्स होती है, डूबी हुई होती है, डूबती है, तो उसके भार में कमी आ जाती है और उसके भार में आई हुई कमी उसके थ्रू जो वाटर बाहर किया जाता है, अलग किया जाता है, डिस्प्लेस किया जाता है, उसके बराबर होती है, उस वाटर डिस्प्लेस्ड वाटर के भार के बराबर होती है जो कमी उसके भार में आई होती है डूबने से। अब थोड़ा कंफ्यूज हो गए ना आप लोग? सब सबको समझाते हैं इंशाल्लाह। जैसे आप एक लीटर की बॉटल अपने हाथ में ले लीजिए, ठीक है? उसमें आपको 1 लीटर के बराबर, ऑलमोस्ट 1 kg के बराबर का वेट आपको महसूस होगा, लेकिन उसी बॉटल को लिए लिए आप किसी पानी के अंदर हाथ को डुबा दीजिए तो आपको महसूस होगा कि वो पानी की बॉटल जो आपके हाथ में थी वो हल्की हो गई है, वो उसका वेट कम हो गया है। तो ये जो उसका वेट में जो कमी आई ना, तो वो उसकी उस पानी के बराबर होती है जो आपने हाथ को बॉटल के साथ पानी के अंदर डाला तो थोड़ा वाटर डिस्प्लेस हुआ। वो वाटर लेवल अगर मान ली बकेट में डाला था आपने तो बकेट का वाटर लेवल राइज हो जाएगा ना, और अगर फुल बकेट थी तो पानी ओवरफ्लो हो जाएगा। तो जो पानी बाहर निकलता है, जो डिस्प्लेस्ड वाटर है, जो उससे ओवरफ्लो होता है या तो उसका वाटर लेवल राइज हो जाता है, तो ये डिस्प्लेस्ड वाटर का जो भार होता है उसके अंदर आए भार की जो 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 हेवी बॉडी आपने हाथ में ली है बॉटल, उसमें जो भार में कमी महसूस हुई है दोनों बराबर होता है। ये आर्किमिडीज प्रिंसिपल है। हम आपको ये क्यों बता रहे हैं? क्योंकि ये जो भार में जो कमी होती है उसकी वजह से बता रहे हैं। जब कोई कोई भी चीज़ पानी में डाली जाती है तो उसके भार में जो कमी होती है वो ऊपर की तरफ लगने वाले एक फोर्स की वजह से होती है, और ये ऊपर की तरफ लगने वाला एक जो फोर्स है वो क्या कहता है? बॉयंट फोर्स कहलाता है, ठीक है? बॉयंट फोर्स, बॉयंसी इसी को कहते हैं कि नीचे से पानी से ऊपर की तरफ हर एक चीज़ में, जो चाहे सरफेस पे तैर रही हो, चाहे आधी डूबी तैर रही हो, चाहे इवन पूरी इमर्स्ड हो वाटर के अंदर, पूरी तरह से डूबी हुई हो, उसके ऊपर एक फोर्स लगता रहता है, ठीक है? तो ये फोर्स उसको मतलब डूबने से रोकता रहता है, और ऊपर से फोर्स ऑफ ग्रेविटी लगता रहता है नीचे की तरफ, ठीक? तो ये दोनों इस तरह से मतलब चीज़ें फ्लोट करती हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे कि एक सुई को अगर पानी में डालो तो डूब जाएगी, एक कील को अगर पानी में डालो तो डूब जाएगा, लेकिन इतना हेवी जो शिप होता है, बड़े बड़े क्रूजेज होते हैं, वो नहीं डूबते हैं। तो उसकी वजह ये है कि अगर डेंसिटी ज़्यादा होती है, जिस चीज़ को पानी में डालेंगे उसकी डेंसिटी ज़्यादा है और वॉल्यूम कम है, वो बहुत डेंस है, बहुत ज़्यादा उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो क्लोजली पैक्ड हैं और वॉल्यूम कम है, छोटा है उसका साइज, सरफेस एरिया उसका कम है, तो फिर क्या होगा कि वो चीज़ डूब जाएगी, क्योंकि जो नीचे से बॉयंट फोर्स लगेगा ना तो वो उसको उसका सरफेस एरिया कम होने की वजह से वो उसको बचा नहीं पाएगा तैरता हुआ, और वो चीज़ डूब जाती है। तो इसीलिए सुई या कील या कोई ऐसी सॉलिड सा चीज़ पानी के अंदर डूब जाती है, लेकिन उससे मतलब हजारहा गुना बड़ा, बल्कि लाखों लाखों गुना भारी जहाज़ तैरता रहता है, क्योंकि उसका जो वॉल्यूम है वो बैलेंस्ड बनाया जाता है और उसका सरफेस एरिया बहुत सफिशिएंट होता है, तो इस वजह से वो नहीं डूबता। तो कश्तियाँ जो हैं या जहाज़ है वो क्यों नहीं डूबता? बॉयंट फोर्स की वजह से। हम आपको क्या बता रहे हैं?
अगर अल्लाह ताला ने बॉयंट फोर्स जैसी चीज़ नहीं बनाई होती, बॉयंसी जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता जिसको आर्किमिडीज़ ने पहचान लिया और बाद में जितने फिजिसिस्ट हैं उन सब ने पहचान लिया, तो ये जहाज कभी भी नहीं चल सकते थे पानी में, ये कश्तियाँ कभी भी मूव नहीं कर सकती थी पानी में, हर एक चीज़ डूब जाती। तो ये बॉयंट फोर्स किसने बनाया, नीचे से ऊपर की तरफ जो लगता है फोर्स, यानी ये फिजिकल लॉ किसका बनाया हुआ है? अल्लाह सुबहाने व तआला का बनाया हुआ है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अब वो अल्लाह ही है कि जिसने तुम्हारे लिए कश्तियों को समंदर में मतलब चला दिया ताकि तुम इसका फजल तलाश करो। अब ये तो बॉयंसी हो गई कि अंदर से एक फोर्स लग रहा है जो उसको ऊपर सरफेस में मेंटेन किया हुआ है, लेकिन वो चल कैसे रहा है? इसमें भी एक फिजिकल लॉ है और उसी फिजिकल लॉ के तहत आप भी जमीन पर चलते हैं। जब चलते हैं तो क्या होता है कि हम जमीन को पीछे की तरफ ढकेल रहे होते हैं, पैर से पीछे की तरफ ढकेल रहे होते हैं, तो जमीन हमको आगे की तरफ ढकेल देती है। ये फिजिकल लॉ है कि एक चीज की जो ऑपोजिट फोर्स पड़ता है तो एक तरफ से जो फोर्स पड़ता है उसके ऑपोजिट तरफ से भी फोर्स पड़ने लगता है। तो जब हम जमीन को पीछे की तरफ ढकेलते हैं तो वो हमको आगे की तरफ ढकेल देती है। इसी तरह जहाज भी पानी में चलते हैं या कोई कश्ती होती है तो उसका जो पत वो उस उसका जो जो चलती है कैसे चलती है? अगर मैनुअल चलती है तो भी पानी को पीछे की तरफ ढकेला जाता है, तो पानी पीछे की तरफ जब ढकेला जाता है तो पानी कश्ती को आगे ढकेल देता है। और ये बड़े बड़े जहाज जो मैनुअली नहीं चलते हैं तो इसमें बहुत बड़े बड़े पंखे लगे होते हैं जिनको प्रोपेलर्स कहते हैं। तो प्रोपेलर्स का यही काम होता है कि प्रोपेलर्स जो है बहुत ज़्यादा तेज पंखे होते हैं और वो पानी को पीछे ढकेलते रहते हैं, तो पानी इतने भारी जहाज को आगे ढकेलता रहता है। इस चीज़ को आप प्रैक्टिकल करके भी देख सकते हैं। कोई एक बहुत वजनी सा पत्थर या कोई भारी सी चीज़ को उठाकर आप दूर पे फेंकिए, तो जब आप उस भारी चीज़ को दूर पर, मान लीजिए पत्थर है उसको दूर पर फेंकेंगी, तो आप क्या महसूस करेंगी कि जैसे किसी चीज़ ने आपको भी पीछे ढकेल दिया, ऐसा महसूस होता है ना? भारी चीज़ को जब सामने की तरफ फेंको तो खुद भी थोड़ा सा पीछे धक्का सा महसूस होता है, यही वो अपोजिट फोर्स है। तो इसी इसी फिजिकल लॉ के तहत, इसी तबीयी कानून के तहत इंसान ज़मीन पर भी चलता है और कश्तियाँ और बड़े बड़े जहाज चलते हैं समंदर में भी। तो अल्लाह सुबहान व तआला अपनी इस नेमत को याद दिला रहा है कि वो तुम्हारा रब है जो तुम्हें चलाता है तुम कश्तियों को समंदर में ताकि तुम उसका फजल तलाश करो। अब उसके फजल से मुराद यहाँ पर क्या है? सिर्फ फजल को रोजी ना समझिएगा, रोजी भी बिल्कुल मुराद है, नंबर एक पर है फजल। अल्लाह ताला रिस्क को कहता है बहुत जगह पर कुरान हकीम में कि वक्त अगुमिन फजलिल्लाह और तलाश करो अपने रब का फजल। तो ये रोजी को रिस्क को भी कहा जाता है। तो इस तरह हम समंदर में सफ़र करके तो बहुत बहुतों का बहुत अपना रिस्क तलाश करते हैं। देखिए अब सी फूड का इतना बड़ा बिजनेस होता है ना, इतना एनुअल रेवेन्यू है सी फूड का। तो सी फूड के जरिए भी इंसान जो है कमाता है और एक जगह से दूसरी जगह जाता है समंदर का सफ़र करके, अब बड़े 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 बिजनेस करता है और साथ में वो किसी और मकसद के लिए भी सफ़र करता है और वो मकसद भी उसका हल होता है। तो ये सारी चीज़ अल्लाह ताला का फ़ज़ल है कि अल्लाह ताला ने मतलब समंदर को मुसख़र कर दिया, कश्तियों को मुसख़र कर दिया कि इंसान मूव कर सके, ज़मीन पे तो चल ही सके, पानी के ऊपर भी सफ़र कर सके। तो इस तरह इंसान कितना मतलब अपना तरह तरह के बिजनेसेस कर सकता है। और आजकल देखिए क्रूज़ का कितना बड़ा बिजनेस है कि पूरे जो मॉडर्न डे जो क्रूज़ हैं वो देखिए एकदम 5 स्टार 7 स्टार फैसिलिटीज से वेल इक्विप्ड होते हैं और वहाँ कितने शानदार होटल की तरह रूम्स होते हैं और स्विमिंग पूल होता है और ना जाने क्या क्या। तो वो उससे उससे कमाया जा रहा है और एक कंट्री दूसरे कंट्री की तरफ
जो जितनी सारी गुड्स बेचती है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जो बिजनेस है, वो किसी और सफर से हो ही नहीं सकता सिवाय समंद्री सफर के। जितना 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 गुड्स एक एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट होती है, तो उतने मतलब बड़ा बड़ा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का बिजनेस चल रहा है ये पूरे समंद्री सफर्स के जरिए। तो इसमें बहुत बड़ा अल्लाह ताला का फजल तो रिस्क की शक्ल में है बेशक व शुबा। तो अल्लाह ताला उसको नियमत को याद दिला रहा है। उसके अलावा भी बहुत सारे फजल हैं कि इंसान के इल्म में इजाफा होता है। जब इंसान सफ़र करता है तो इसके इल्म में इजाफा होता है। जब इंसान सफ़र करता है तो कभी रिश्तेदारों से मिलने की गर्ज से या किसी दूसरों से ताल्लुक़ कायम करने और रिलेशन स्टेब्लिश करने की वजह से करता है, तो वो भी अल्लाह का फजल है। तो उससे भी मतमत्तो होता है इंसान, उससे भी फ़ायदा उठाता है। और साथ ही यहाँ पर जो साइंस और टेक्नोलॉजी और नॉलेज का एक्सपोलिएशन है, जो वो भी मुराद है अल्लाह ताला का फजल, उससे भी वो भी फजल है अल्लाह ताला का। क्योंकि इंसान जब मतलब साइंस के मैदान में से कितना आगे बढ़ जाता है। लाइक इब्न माजिद, जो कि एक बहरी सैयाह यानी एक बहुत बड़े नेविगेटर थे, 15th सेंचुरी में ये इन्होंने बहुत बड़ा समुद्री सफ़र कर रखा था पूरी दुनिया का। और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये मतलब मुस्लिम साइंटिस्ट और मुस्लिम नेविगेटर्स और मुस्लिम मैथमेटिशियन ये सबसे आगे होते थे, ये इमाम होते थे साइंस के 15th 16th सेंचुरी तक। दूसरों वेस्टर्नर्स के भी ये इमाम होते थे। तो इब्न माजिद, डू यू नो कि इब्न माजिद ने वो नक्शा बनाया था जिस नक्शे की मदद से वास्को डी गामा ने यूरोप से हिंदुस्तान कालीकट तक का सफ़र किया था। वो वास्को डी गामा को नक्शा दिया था इब्न माजिद ने। और इब्न माजिद के जो वालिद थे वो अफ्रीका के साहिली इलाकों का चप्पा चप्पा जानते थे। ये थे मुसलमान। तो इस तरह से बहरी सफ़र मुसलमानों ने इतने शानदारी से किया क्योंकि कुरान ने उनको एनकरेज किया था कि तुम चलो, फिरो, मूव करो, देखो और अल्लाह का फजल तलाश करो। तो अल्लाह सुबहान व तआला अपनी इस नेमत का जिक्र कर रहे हैं कि उसी ने तो तुम्हारे लिए दरिया में कश्तियां चला दी हैं ताकि तुम अपने रब का फजल तलाश करो। एक चीज़ और अनअवॉइडेबल है मेंशन करना, वो ये कि जैसे मजाहिब होते हैं तो वहाँ पर गोशा नशीनी बहुत है कि मतलब अल्लाह ताला के करीब होना है तो गोला खींच के इबादत करो और दुनिया को छोड़ दो। तरके दुनिया किए बगैर ऊपर वाले से ताल्लुक कायम नहीं हो सकता। इस्लाम ये तरीका नहीं बताता है। देखिए यहाँ पे भी साबित होता है कि किस तरह से मतलब नेविगेशन को और बहरी सफ़र को कितना एनकरेज किया जा रहा है कि ये भी करो, करने की चीज़ है। तो अल्लाह ताला ने तुमको फजल दे रखा है, ये भी करो। तो इस्लाम मतलब कितना साइंटिफिक और कितना तरक्की पसंद दीन है। ये गोशा नशीनी नहीं सिखाता है, ये तरक्की करना सिखाता है। तो ये मतलब 1400 साल पहले इन चीज़ों को एनकरेज किया गया जिनको यूरोपियन आज बहुत अपने आप को मॉडर्न समझ के और आज सोच रहे हैं उस फील्ड में बहुत माहिर हैं और ओशनोग्राफिस्ट और ओशनोलॉजिस्ट उनके पास ज़्यादा हैं। ये अफसोसनाक बात है कि हमने कुरान को तर्क कर दिया तो आज हमारे पास बढ़िया नेविगेटर्स नहीं हैं, बढ़िया मैथमेटिशियन नहीं हैं और बढ़िया साइंटिस्ट नहीं हैं। एक दौर था 15th सेंचुरी तक, 16th सेंचुरी के शुरू तक भी कि हमारे पास साइंटिस्ट होते थे बड़े बड़े और हमारे पास कार्टोग्राफर होते थे और हमारे पास मैथमेटिशियंस होते थे और नेविगेटर्स होते थे। तो कुरान कितना एनकरेज करता है कि साइंस और टेक्नोलॉजी के नॉलेज को भी हासिल करने के लिए। तो अल्लाह ताला ने उसको अपना फजल फरमाया और कहा कि यकीनन वो तुम पर बहुत ही रहीम है, यानी अल्लाह ताला ने इतने सारे एहसानात किए तुम पर लेकिन तुम उसको गौर व फिक्र नहीं करते हो, उसका शुक्र नहीं करते हो, लेकिन तुमको पकड़ नहीं लेता फौरन, वो तुमसे दरगुजर करता है, वो बहुत रहीम है। आगे फरमाया आयत नंबर 67 में, वही दमस्तकमुद्दुर्रु फिल बहर, और जब तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचती है समंदर में, दल्लमन तदऊना इल्ला इय्याह, गुम हो जाते हैं वो सब जिन्हें तुम पुकारते हो सिवाय उसके।
वल्लमा नज्जाकुम इलल बर्र अअरदतुम वकान अल इंसानु कफूरा। फिर जब वो तुम्हें बचा लाता है खुशकी की तरफ तो तुम मुंह मोड़ लेते हो और इंसान है ही बड़ा नाशुकरा। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि एक बहुत ऐसी टचिंग बात, बहुत टचिंग कि और जब तुम्हें तकलीफ कोई पहुंचती है समंदर में तो तुमसे गुम हो जाते हैं वो सब जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो। यानी जब इंसान कोई बड़ी मुसीबत में आता है, और अभी यहाँ पे जो साफ साफ कहा जा रहा है वो ये कि समंदर में जब तुम मुसीबत में घिर जाते हो, जब हर तरफ से मौजें चली आती हैं और तुम बिल्कुल अपने तुम्हारे मतलब तोते उड़ जाते हैं और तुम तुम्हारी सिट्टी पुट्टी गुम हो जाती है कि अब तो गए और तब गए, जब ये हो जाता है तब इंसान क्या करते हैं? सोचिए कि किसी समुद्री सफ़र में है तो वो इंसान चाहे बहुत बड़े जहाज में हो, बहुत आलीशान क्रूज में ही क्यों ना हो, लेकिन जब समंदरी लहरें उठती हैं और तूफान आता है तो उसकी वो बड़े से क्रूज की जो हैसियत है वो कुछ भी नहीं रह जाती, एक पत्ते से ज़्यादा। और वो जो आपको पता ही है कि सुनामी की लहरें 20-20 मीटर ऊंची तक उठी थी, तो जब समंदर में सुनामी आ जाए और ऐसा तूफान आ जाए तो अब वो बड़े से बड़ा शिप क्यों ना हो उसकी कोई हैसियत नहीं बाकी रह गई। अब उसके अंदर जो भी कोई होगा तो कितना सहम जाएगा, कितना डर जाएगा, और ऐसा होता है और ऐसे सहम जाते हैं और ऐसे डर जाते हैं। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फिर तुमको तुम अल्लाह ताला के अलावा उस वक्त जितनों को पुकारते थे ज़मीन पर खुशकी पर, वो कोई नहीं याद आता तुमको, सब तुमसे गायब हो जाते हैं, तुम अपनी फितरत की तरफ पलट जाते हो। ये बात वाज़े कर दी गई कि इंसान की फितरत के अंदर अल्लाह के एक होने का, अल्लाह की वहदानियत वदियत की गई है। और जब इंसान मटीरियलिस्टिक होता है, अल्लाह की नाफरमानी करता है, अल्लाह की नहीं मानता, तो फिर वो बार बार उसके दिमाग में ख्याल आता है ना कि ये तो रब वाली नहीं है, ये तो मनमानी है, रबमानी तो है नहीं। तो क्या होता है कि वो मतलब कहीं ना कहीं उस तरफ सोचने लगता है कि फिर मुझे सिफारिश की ज़रूरत पड़ेगी, फिर मुझे कोई बचाने वाला होना चाहिए, तो माबूदाने बातिल तराश लेता है कि ये मेरी सिफारिश करेंगे अल्लाह के यहाँ। तो इस तरह रब की ना मानने के बाद तुम अपने अपनी फितरत के ऊपर जो मुलम्मे चढ़ा लेते हो, नाफरमानी के, तो तुम वो तुम्हारी नाफरमानियाँ तुमको लीड करती हैं किसकी तरफ? शिर्क की तरफ। और तुम माबूदाने बातिल को मानने लगते हो और उन पे चढ़ावे चढ़ाने लगते हो, और ये मकसद यही होता है कि अभी इनको इनके ऊपर चढ़ावे चढ़ा दो तो फिर क्या है कि ये हमारी रोज़ आखिरत सिफारिश करा देंगे अल्लाह के यहाँ। तो इस तरह से इंसान शिर्क की तरफ बढ़ जाता है। लेकिन जब वो बड़ी मुसीबत में आता है तो क्या होता है कि उसको कोई देवी, कोई देवता, कोई गॉडेस, कोई गॉड्स याद नहीं आते, वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह को पुकारता है और कहने लगता है कि बस अब अल्लाह ही बचा सकता है। उस वक्त सारा जो खुराफात रहती है, यानी वो जो फितरत के ऊपर ये मुलम्मे चढ़ा लिए थे ना, वो जो गुनाहों के पर्दे इतने सारे चढ़ा लिए थे ना, वो गुनाहों के जो पर्दे वो फितरत पे से उतरने लगते हैं, तो फिर हकीकत में तौहीद की आवाज़ आने लगती है। और तौहीद फिर अल्लाह ताला को फिर पुकारने लगता है इंसान कि अल्लाह पाक आप हमको बचा लीजिए, अगर आपने हमको नहीं बचाया, आप ही बचा सकते हैं, अगर आपने हमको छोड़ दिया इसी हाल में तो हम तो आज डूब जाएंगे। तो ये इंसान को कब महसूस होता है? जब बड़ी मुसीबत में आता है। तो इससे एक वाक़ा याद आता है ना, इकरमा बिन अबू जहल रदियल्लाहु अन्हु, वो फतह मक्का के बाद भाग निकले थे, वहाँ से मक्का से निकलकर वो हबशे की तरफ सफ़र में थे, और एक कश्ती में सवार हुए और ईमान नहीं ला रहे थे और भाग रहे थे, तो कश्ती एक बहुत बड़े तूफान में गिर गई। तो यही बात आई, हकीकत हाल जो अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं कि फिर तुम्हारे सारे माबूदाने बातिल तुमसे गुम हो जाते हैं। तो यही बात पेश आई, जितने लोग भी कश्ती में बैठे हुए थे सब लोग एक अल्लाह को पुकारने लगे कि या अल्लाह बचा ले, और कहने लगे कि बस अल्लाह ही बचा सकता है।
तो हज़रत इकरमा रज़ी अल्लाहु अन्हु ज़हीन थे, उन्होंने सोचा कि जब इस समंदर में अल्लाह के अलावा कोई नहीं बचा सकता, तो क्या अक्ल की बात है कि खुशकी पे अल्लाह के अलावा कोई बचा सकता है। और यही तो मोहम्मद दावत दे रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनको बात समझ में आ गई, उन्होंने अल्लाह ताला से दिली दिल में प्रॉमिस किया कि या अल्लाह पाक, अगर आपने आज मुझे बचा लिया तो मैं खुशकी पर उतरते ही जाके मोहम्मद के हाथ में हाथ देकर इस्लाम कबूल कर लूँगा। अल्लाह ताला ने उनकी सुन ली और उनको ज़िंदगी बख्शी, और उन्होंने वाक़ेतन खुशकी पर पहुँचते ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जाकर इस्लाम कबूल कर लिया और एक बहुत बड़े सोल्जर साबित हुए इस्लाम के। और कितनी फिर उन्होंने जंगें लड़ी और शहीद हो गए, तो जंगे यरमूक में उनकी शहादत हो गई। तो इस तरह एक बहुत बड़े मतलब सहाबी रसूल हैं हज़रत इकरमा, जो अभी तक नहीं मान रहे थे, और इसी सिचुएशन ने उनको तौहीद पे ला दिया, सुभानअल्लाह। तो अगर कोई हिदायत लेना चाहे तो इस सिचुएशन पे भी ले सकता है, लेकिन होता क्या है, नॉर्मली क्या होता है कि लोग फितरत की नहीं सुनते, अंदर की आवाज़ नहीं सुनते, तो क्या करते हैं कि जब वहाँ पे दुआ कर रहे होते हैं और फिर जब अल्लाह ताला उन्हें बचा लेता है, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि खुशकी की तरफ तो तुम जब पहुँच जाते हो तो मुंह मोड़ लेते हो, और इंसान है ही बहुत बड़ा नाशुक्रा। अल्लाहु अकबर, मतलब इंसान जब इतनी मुसीबत में घिरा हुआ था तो उसके सारे माबूदाने बातिल उससे गुम हो गए थे, और उसको कुछ भी याद नहीं था, अल्लाह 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 करने लगा था। और हमें से हर कोई ये करता है कि बड़ी मुसीबत में जब आता है तो सिवाय अल्लाह ताला के और कोई याद नहीं रहता, सराउंडिंग का एहसास नहीं रहता। लेकिन जो लोग ये करते हैं कि जब अल्लाह मुसीबत से निकाल लेता है तो आके फिर नाशुक्री करने लगते हैं, यानी अल्लाह ताला को शुक्राना करने के बजाय वो जो नजराने हैं वो गैरुल्लाह की तरफ चढ़ाने लगते हैं, तो सोचिए कि आपके रब को कैसा महसूस होता होगा। तो अल्लाह ताला फरमा रहे इंसान है ही नाशुक्रा। ये कुल के कुल इंसान की बात नहीं है, ये अक्सर इंसान की बात है। यहाँ इंसान से मुराद कुल नहीं है, लेकिन अक्सर इंसान ऐसे करते हैं, और बहुत थोड़े ही होते हैं जो शुक्रगुजार होते हैं। तो चूंकि ज़्यादातर इंसान ऐसा नाशुक्री करते हैं, अब इसको सिर्फ बैरी सफ़र तक ही मत मतलब महदूद करिएगा, ऐसे भी इसको तसव्वुर करिए कि आम तौर पर इंसान भी कोई बड़ी बड़ी मुसीबत में आ जाता है। जैसे मान लीजिए किसी के घर में कोई बहुत शदीद बीमार हो गया, ठीक है, तो अब वो पांच वक्त की नमाज़ें भी जिसको तौफीक नहीं होती थी कि दिन में पांच बार नमाज़ें पढ़े, वो ताज्जुद गुजारी भी करने लगता है, और हर वक्त ज़ुबान पे असकार रहते हैं, और अल्लाह ताला से खूब दुआएं करता है, एकदम चिमट जाता है अल्लाह ताला से, और अल्लाह ताला बस इसको अच्छा कर दीजिए। मान लिया किसी का हस्बैंड बीमार है या किसी की वालिदा बीमार है, तो एकदम परेशान होकर अल्लाह ताला की तरफ इंसान लपकता है और खूब दुआएं करते हैं, लपक बस इनको अच्छा कर दीजिए, फिर हम हमेशा आपकी शुक्रगुजारी करेंगे और ये करेंगे और वो करेंगे, और कभी नमाजें नहीं फौत होंगी, और कभी नाशुक्री नहीं करेंगे, और कभी बहुत सारे प्रोमिसेस कर डालते हैं, बस अल्लाह पाक मेरी ये दुआ कबूल कर ले। और अल्लाह ताला जब वो दुआ कबूल कर लेता है तो थोड़े दिन के बाद सब कुछ नॉर्मल लगने लगता है। नॉर्मल तो क्या लगता है कि मैंने इतनी दौड़ भाग की, इतने अच्छे डॉक्टर्स को दिखाया, मैंने ये किया, मैंने वो किया, अल्टीमेटली शिफा मिल गई, इसी को कहते हैं नाशुक्री। अल्लाह ताला इसी को कह रहे हैं, इंसान है ही बड़ा नाशुक्रा। इमेजिन कीजिए कि किसी की बेटी का निकाह नहीं हो रहा है, हाँ, माँ बहुत परेशान है, रोती है, खूब परेशान रहती है, खूब रातों को उठ उठ के दुआएं मांगती है, या अल्लाह पाक मेरी बेटी का रिश्ता हो जाए किसी तरह, या अल्लाह पाक उसका रिश्ता हो जाए, मैं आपका बहुत शुक्राना करूँगी, ठीक है, खूब चिमट के अल्लाह ताला से दुआ करती है। वो एक काइंड ऑफ मुसीबत ही होती है उसके लिए जब तक उसकी बेटी का निकाह नहीं हो रहा होता। फिर क्या होता है, अल्लाह ताला सुन लेता है, एक अच्छा काबिल कबूल रिश्ता भेज देता है, फिर वो रिश्ता तय हो जाता है। अभी वो दिन आया भी नहीं होता है निकाह, उससे पहले पहले अल्लाह की जी भर के नाफरमानी होती है, वो नाच, वो गाना, वो मांझा, वो सांझा, वो और यानिया, तो बेहयाई का नंगा नाच, भूल जाते हैं अल्लाह ताला को।
भूल जाते वो दिन कि मैंने कैसे तड़प तड़प के मांगा था कि ऐ रब मेरी बेटी का निकाह हो जाए तो मैं बहुत शुक्राने करूंगी और मैं एक भी नमाज़े फौत नहीं करूंगी और मैं हमेशा आपकी फरमा बरदारी करूंगी। वो भूल जाती है माँ, फिर वो मांझे के दिन सब पीले रंग में रंगे होते हैं और बेपर्दगी बेहयाई अपनी इंतहा को पहुंची होती है कि मुस्लिम कल्चर कहीं से पता ही नहीं चलता है। भूल जाती है वो दर्द वाले दिन कि मतलब मैं जब कब तड़प रही थी कि या अल्लाह मेरी बेटी के लिए रिश्ता भेज दे, तो ये अल्लाह ही है जिसने ये दिन दिखाया है कि एक रिश्ता काबिल कबूल मिल गया है। भूल जाते हैं। सोचिए ज़रा कि कैसा लगता होगा हमारे रब को कि जब इंसान जब एकदम एकदम मुसीबत में आता है तब मुझे याद करते हैं, तब उसे याद होता है मेरा रब अल्लाह है, और जब उसकी मुसीबत को दूर कर दे तो शुक्र में अल्लाह ताला नहीं याद आता। कितनी कितनी अफसोसनाक बात है, कितनी दर्दनाक बात है। ये बात कुरान हकीम में बहुत जगह पर है, सूरह यूनुस में भी यही बात आई है कि लेटे बैठे करवटों पर मतलब पुकारता रहता है और परेशान रहता है, और जब उसकी ज़रूरत को पूरा कर देते हैं, उसकी दुआ को सुन लेते हैं, तो ऐसे भूल जाते हैं जैसे कभी पुकारा ही ना था मुझे। सुभानअल्लाह। ये है हमारा भी तर्ज अमल। मत समझिएगा कि ये मुशरिकीन मक्का के लिए कहा जा रहा है। अगली आयत है, अफा मिन तुम अन यक्सिफा बिकुम जानिबल बर, तो क्या तुम इस बात से बेखौफ हो गए हो कि वो धसा दे तुम्हें कहीं खुशकी में ही, और युरसिला अलैकुम हासिबन थुम्मा ला तजिदू लकुम वकीला, या वो तुम पर भेज दे कंकड़ बरसाने वाली तेज हवा फिर तुम ना पाओ अपने लिए कोई बचाने वाला। अब अल्लाह सुबहानहू व तआला एक सवाल खड़ा कर रहे, सवाल और बहुत गौर व फिक्र वाला सवाल, बहुत पॉन्डरिंग करने वाला सवाल। क्या सवाल है? अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम किस बात से बेखौफ हो गए हो, तुम समंदर से बच के बाहर आ गए, या तो अज्यूम करो किसी भी बड़ी मुसीबत से बचकर अभी निकल आए हो, तो किस बात से बेखौफ हो गए हो कि क्या अल्लाह ताला की कुदरत तुमको ज़मीन पर नहीं घेरे हुए हैं कि समंदर की मुसीबत से निकल आए हो तो ज़मीन पर अल्लाह ताला क्या इस बात पर कादिर नहीं है कि वो तुम्हें ज़मीन के अंदर धंसा दे? कारून का क्या हुआ था? ज़मीन के अंदर धंस गया था, और सिर्फ कारून नहीं हुआ था, हम अच्छी तरह से जानते हैं कि कभी कभी ज़मीन धंस जाया करती है और सब उसके अंदर समा जाते हैं, तो ज़मीन में भी इतनी वसत है कि वो हमको अपने अंदर निगल ले। कभी जलजला आ जाता है और छतें अपने ऊपर गिर जाती हैं, वहीं दब के सब मर जाते हैं। आता है कि नहीं जलजला? क़यामत के करीब जलजला ज़्यादा आएगा, और आप देखिए कि इधर कितने जलजले आ रहे हैं। तो क्या खाली समंदर ही थोड़ी ना है जिस पर अल्लाह कादिर हो कि हमको वहाँ पर सज़ा दे दे? अल्लाह ताला इस बात पर भी कादिर है कि वो हमें ज़मीन में सज़ा दे दे? तो अल्लाह ताला क्वेश्चन रेज कर रहा है, एक क्वेश्चन जो पॉन्डरिंग के लायक है, कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या तुम इस बात से बेखौफ हो गए हो कि वो तुम्हें धंसा दे ज़मीन में और खुशकी पर जब तुम बर में पहुंच गए हो। बर और बिर दोनों एक ही रूट का वर्ड है। बर मीन्स खुशकी होता है और बिर मीन्स नेकी होता है, दोनों का रिलेशन कभी सोचा है? देखिए बिर नेकी को कहते हैं ना, तो नेकी करने से एक सुकून की फीलिंग आती है ना अच्छी सी, तो ये बिर है। और जब इंसान खुशकी पर रहता है ना तो मुतमईन रहता है ना, सुकून सा महसूस करता है, ये बर है, खुशकी है, ठीक है? तो दोनों एक ही रूट के वर्ड्स हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम खुशकी पे अपने आप को कैसे मामून समझते हो, कैसे महफूज समझते हो, कैसे ये सोच लेते हो कि यहाँ पर अल्लाह ताला तुमको पनिश नहीं कर सकता, यहाँ पर नहीं तुम्हारी गिरफ्त कर सकता, तुमको यहाँ पे किसी तरह का अजाब नहीं दे सकता, या तो आसमान से तुम पर कोई कंकड़ बरसाने वाली कोई तेज़ हवा भेज दे, ऐसी आंधी आ जाए जिसमें संग्रेजे हों, कोई वॉलकैनो इरप्ट हो जाए जिसके अंदर से निकले हुए जो लावा है उसके अंदर पत्थर हो, और वो लावा और पत्थर इंसान को और पूरी बस्ती को तबाह करके रख दे, ये सब अल्लाह ताला के लिए बहुत आसान है। एक शेर है, आंसू दे साहिल तू है मगर शायद ये तुझे मालूम नहीं,
साहिल से भी मौजें उठती हैं, खामोश भी तूफान होते हैं। तो साहिल पे आकर मुतमईन नहीं हो जाना, बल्कि अल्लाह ताला से हमेशा डरते रहना है, हमेशा डरते रहना है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि अगर ऐसी कोई आंधी अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर भेज दे जिसमें संग्रेजे हो, तो तुम किसको पाओगे अब अल्लाह से बचाने वाला? कोई है जो अल्लाह से बचा सकता हो? कोई है? वो माबूदाने बातिल जिनको तुम भूल जाते हो बड़ी मुसीबत में, वो तुम्हें खुशकी में जो अभी तुम छोटी मुसीबत समझ रहे हो या मुसीबत ही नहीं समझ रहे हो, उसमें भी नहीं बचा सकते। अगली आयत है, अम अमिनतुम अन युईदकुम फीहि तारतन उखरा फयुरसिल अलैकुम कासिफम मिनर रीह, या तुम बेखौफ हो गए हो इससे कि वो फिर ले जाए तुमको तुम्हें समंदर में दूसरी मरतबा, फिर भेज दे तुम पर हवा का जोरदार झक्कड़, फयुग्रिककुम बिमा कफरतुम थुम्मा ला तजिदू लकुम अलैना बिही तबीअ, सो तुम्हें गर्क कर दे तुम्हारे कुफ्र की पादाश में, फिर तुम ना पाओ अपने लिए हमारे खिलाफ उसकी वजह से कोई ताकुब करने वाला। अब अल्लाह सुब्हान ताला एक और क्वेश्चन रेज कर रहे हैं, अच्छा तुम किस तरह से बेखौफ हो गए हो, समंदर से तुम बच कर निकल आए हो, क्या ये अल्लाह ताला के लिए आसान नहीं कि तुम्हें फिर से समंदरी सफर पेश आ जाए? कैसे नहीं हो सकता? और बिल्कुल हो सकता है। एक सफर में इंसान गया, मुसीबत में फंसा था, अल्लाह अल्लाह कर रहा था, अल्लाह ताला ने बचा लिया, वापस आ गया जमीन पर और आके मगन हो गया, भूल गया शुक्राना करना रब का, और रब की फरमाबरदारी छोड़कर फिर नाशुक्री शुरू कर दी, फिर अल्लाह ताला ने उसकी रस्सी ढीली कर दी, कर लो नाशुक्री और कर लो। फिर दूसरा सफर का मौका आ गया कि अब फिर से जाना है, तो इंसान फिर से जाएगा तो अल्लाह ताला फरमा रहे क्या तुम इस बात से बेखौफ हो गए हो कि तुमको दूसरी बार सफर पेश आ जाए, और अब की बार तुम जाओ तो अल्लाह ताला ऐसा जोरदार हवा का झक्कड़ भेज दे, ऐसा साइक्लोन भेज दे, ऐसी हवा भेज दे जो तुमको गर्क करके रख दे तुम्हारी इस नाशुक्री, तुम्हारे इस कुफ्र की सजा के तौर पर। ये बिल्कुल मुमकिन है और बिल्कुल ऐसा हो सकता है। तो ना ही इंसान मतलब समंदर में मामून है, और ना ही ज़मीन पर, और ना ही दोबारा समंदर में जाने से बेनियाज है कि फिर से वो उसको कोई समंदरी सफ़र पेश आ जाए और तुमको अल्लाह ताला दोबारा वाले सफ़र में पक्का ही डुबा दे, क्योंकि तुमने पहले वाले सफ़र में जो प्रॉमिसेस किए थे वो बिल्कुल फुलफिल नहीं किए, आके नाशुक्री की और शिर्क किया, और फिर से तुम माबूदाने बातिल की तरफ पलट गए, या तो ये कहें कि तुम्हें रब याद नहीं रहा, फिर से नाफरमानी पे उतारू हो गए। तो अल्लाह ताला ने दोबारा ऐसा मौका ला दिया कि तुम फिर से जाओ समंदर में, और फिर से तुमको अब की बार सचमुच में गर्क कर दिया जाए। कितने साइक्लोन्स आते रहते हैं आप देखें समंदर में, और कितनी तरह के तूफान आते रहते हैं, नए नए नाम रहते हैं आजकल तूफानों के, कटरीना है तो क्या है तो क्या है, तो इस तरह से वो सारे तूफान अल्लाह ताला भेजता रहता है, और इस तरह लोग बर्बाद होते रहते हैं टाइम टू टाइम। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फिर तुम ना पाओ मतलब अल्लाह ताला के खिलाफ तुम कोई को ना पाओगे कि उसका ताकुब कर सके, यानी अल्लाह ताला से कोई बासपोर्स नहीं कर सकता कि ए रब तूने ये क्यों किया, ना ही कोई वकालत कर सकता है कि ए रब मेरे क्लाइंट को आपने क्यों पनिश कर दिया। ना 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 ना, अल्लाह ताला से कोई पूछने वाला नहीं है, कोई सवाल करने वाला नहीं है, कोई बचाने वाला नहीं है, और कोई अल्लाह के खिलाफ पैरवी करने वाला नहीं है कि जैसे एक वकील लेके उसे पैरवी कराते हैं अपने हक में, तो ऐसा कोई वकील ना पाएंगे कि जो अल्लाह के खिलाफ पैरवी करे। तो ये सोचने वाली बातें हैं जो रब की तरफ पलटाती हैं। गौर करें इंसान, कुरान में कैसा खोल खोल कर अल्लाह ताला ने बयान कर दिया है, अगर इंसान गौर करे तो कितनी शुक्रगुजारी करे, कितनी शुक्रगुजारी करे। वइन तअद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते। तो अल्लाह ताला की नेमतों को काउंट करें और कभी काउंट कर नहीं सकते,
तो अल्टीमेटली ये तो होगा ना कि शुक्र करें, सारी जिंदगी भी सजदे में गुजार दे तो शुक्र का हक तो नहीं अदा हो सकता, लेकिन एटलीस्ट जितना शुक्र कर सकते हैं उतना तो करें। और शुक्राना ये भी है कि नाफरमानी से बचें, ये अमली शुक्र है, नाफरमानी से बचें, अल्लाह ताला के को डिसोबे करने से बचें, उसके अहकाम की खिलाफ वर्जी करने से बचें, ये अमली शुक्र है और सबसे अहम शुक्र है। वलकद करमना बनी आदम, और हमने बड़ी इज्जत बख्शी औलाद आदम को, वहमलनाहुम फिल बर वल बहर, और हम उठाए फिरते हैं उन्हें खुशकी और समंदर में, वरज़क़नाहुम मिन अत्तय्यिबात वफ़द्दलनाहुम अला कसीरिम मिम्मन खलक़ना तफ़ज़ीला, और हमने उन्हें पाकिज़ा चीज़ों से रिज़्क़ अता किया और उन्हें फजीलत दी अपनी बहुत सी मखलूक पर, बहुत बड़ी फजीलत। और यह बहुत अहम आयत आ गई है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने हर बनी आदम को इज़्ज़त बख्शी है, हमने सारे औलाद आदम पर करम फरमाया है, यानी आदम की जो भी औलाद है, तमाम नौए इंसानी, पूरी की पूरी नौए इंसानी, वो सब क्या है, मुकर्रम है, मुअज़्ज़ज़ है, अल्लाह ताला ने उसको इज़्ज़त बख्शी है। तो चाहे वो अमेरिका का हो, चाहे अफ्रीका का, चाहे गोरा हो, चाहे काला, चाहे अंग्रेज़ी बोलता हो, चाहे फारसी बोलता हो, चाहे आला ज़ात का जिसको कहते हो वो हो, चाहे जिसको तुम अदना ज़ात का कहते हो वो हो, चाहे किस भी सिलसिले से बिलोंग करता हो, किस भी ख़ानदान से बिलोंग करता हो, कैसा भी हो, हर बनी आदम को अल्लाह ताला ने मुकर्रम बनाया है, मुअज़्ज़ज़ बनाया है, सबको इज़्ज़त बख्शी है और उसको बहुतों पर फजीलत दी है। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह 3 सूरह नंबर 95 आयत नंबर 4 में ना, कि हमने मतलब इंसान को बेहतरीन सांचे में पैदा किया है ना, बेहतरीन मोल्ड में, बेस्ट ऑफ मोल्ड्स में उसे पैदा किया है, कि लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, कि हमने बेशक इंसान को बहुत ही खूबसूरत सांचे में पैदा किया है। तो देखिए कि अल्लाह ताला ने आदम को और औलाद आदम को कितना हसीन और कितना शानदार बनाया है, चौपाए चार पैरों पर चलते हैं और मुंह से खा लेते हैं, इंसान दो पैरों पर चलता है, हाथ से तहजीब से खाता है, हाँ, और वो मतलब उसकी अक्ल है, वो समझता है, वो सही गलत का फ़र्क कर सकता है जो सारी मखलूक अल्लाह की नहीं कर सकती है। तो बहुत बहुत तरह से अल्लाह ताला ने बनी आदम को मुकर्रम, मुअज़्ज़ज़, बेहतर और बहुत ख़ास बनाया है। फरमाया कि हम उठाए फिरते हैं उन्हें खुशकी और समंदर में, यानी अब फिर से वही बात देखिए सिमिलर आ रही है कि अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसा बनाया है कि वो ज़मीन पर चल भी सकता है और समंदर पर भी सफ़र कर सकता है। अभी जो हमने आपको आयत नंबर 66 के अंडर में डिटेल्स बताई है, उसको फिर से रिकॉल करिए कि किस तरह से इंसान ज़मीन पर अपने कदम बढ़ाता है तो वो चल सकता है, जो गोया ज़मीन हमको उठाए हुई है, उठाए हुई है, इसी तरह समंदर पर वो कश्ती में, जहाज़ों में सवार होकर एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है, मतलब समंदर भी उसे उठाए हुआ है। अब ये जो ज़मीन का उठाया जाना, समंदर का उठाया जाना, अल्लाह की तरफ से है ना, अल्लाह ताला ही ने तो ज़मीन को बिछा दिया और समंदर को और कश्तियों को मुसख़र कर दिया कि वो हमें उठाए हैं, तो अल्लाह ताला ख़ुद अपने लिए मंसूब कर रहा है इस बात को कि हम उठाए फिरते हैं उसको समंदर और खुश्की में। वो अल्लाह है जिसने वो फिज़िकल लॉज बनाए हैं जिसकी वजह से हम ज़मीन और समंदर पर चल फिर सकते हैं, तो वो अल्लाह ताला हमको उठाएगा, अल्लाह ताला हमको उठाएगा, कभी गौर करिए और शुक्र करिए। फरमाया कि और हमने उन्हें पाकीज़ा चीज़ों से रिस्क अता किया, तो अल्लाह ताला ने हम लोगों को कितनी पाक और उम्दा और खाने पीने की कितनी आला चीज़ें दी हैं। आप देखिए कि हम लोग मतलब ज़मीन से भी कितने फूड हासिल करते हैं, कि फ्रूट्स हैं तो डिफरेंट फ्रूट्स हैं, एक नहीं कि खाते खाते सारे साल खरबूजा ही खाना हो तो शायद इंसान का जो नेचर है वो मतलब उकता जाए,
और पूरे साल अगर अमरूद ही खाना हो तो मुश्किल हो जाए। हाँ, तो इस तरह हम फ्रूट्स हैं तो डिफरेंट फ्रूट्स हमारे पास होते हैं, वेजिटेबल्स हैं तो डिफरेंट वेजिटेबल्स होती हैं, एनिमल फूड है तो डिफरेंट एनिमल फूड्स हैं, और हमारे पास सी फूड है, जैसे कि यहाँ पे समंदर का बार बार जिक्र हो रहा है, तो सी फूड को भी फरामोश नहीं करें। सी फूड हाईली न्यूट्रिशियस होता है और बहुत ज़्यादा हेल्थ के लिए अच्छा होता है, क्योंकि लो कैलोरी फूड होता है ये। और सी फूड में जो सी फिश होती हैं उनके अंदर ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं जो कि हार्ट डिजीज से बचाते हैं। तो जो सी फूड खाते हैं वो हार्ट डिजीज से बिल्कुल बचा रहता है, क्योंकि ओमेगा 3 फैटी एसिड्स जो हैं वो ब्लड को जमने से और उस कैपिलरीज में फैट जमने से रोकते हैं। तो इस तरह से हार्ट डिजीज का खतरा एकदम मिनिमाइज हो जाता है सी फूड से। तो इस तरह ओमेगा 3 फैटी एसिड्स अल्लाह ताला की नेमत है सी फूड के अंदर, और सब तरह के अनाज हैं और ना जाने क्या क्या, ये अल्लाह ताला इनको तैयबात कहता है। कितने पाकीज़ा रिस्क हमने दिया। अब ध्यान रहे कि अल्लाह ताला के ये सारे रिस्क से फ़ायदा उठाना है, लेकिन जीने के लिए खाना है, खाने के लिए नहीं जीना है। मतलब कुछ लोग होते हैं कि ठीक है, अल्लाह ताला के रिस्क से फ़ायदा उठा रहे, दिया है अल्लाह ताला ने डिफरेंट डिफरेंट, तो मतलब खाने के लिए जीने लगते हैं। बिल्कुल, खाना ही उनके लिए फर्स्ट प्रायोरिटी होता है, और उसको अच्छे से अच्छा खाने के लिए वो अल्लाह ताला की नाफरमानी भी कर सकते हैं, रिश्वत भी कर ले सकते, चोरी भी कर सकते, डाकाजानी भी। तो ये नहीं, क्या है, अल्लाह ताला ने जो तय्यबात दिया है उसको तय्यब तरीके से हासिल भी करना है। तो ये अल्लाह ताला पाकीज़ा रिस्क उसको कहता है जो बजाते खुद पाकीज़ा हो, अल्लाह ताला ने उसको हलाल किया हो, लेकिन हलाल तरीके से उसके हासिल भी करना है, तब जाके वो पाकीज़ा रहेगा आपके लिए। और फरमाया कि हमने उन्हें फजीलत दी है, वफद्दलनाहुम अला कसीरिम मिम्मन खलकना तब्दीला, और हमने फजीलत दी है उसे बहुत बड़ी फजीलत बहुत सारी मखलूक पर। देखिए यहाँ पर अला कसीर मिम्मन खलकना आया है कि बहुत सारी मखलूक पर, ये नहीं आया है कि सारी मखलूक पर, कुल नहीं आया है, कसीर आया है। ठीक है, तो जो ज़्यादा सही दीन है, जो कि अल्लामा ज़मख़शरी भी कहते हैं कि ये कहना मुनासिब नहीं है कि इंसान अशरफुल मखलूकात है। अशरफुल मखलूकात जो फ्रेज है वो ना ही कुरान में है और ना ही किसी भी हदीस में है। तो सही दीन है वो ये कि बहुत सारी मखलूक पर अल्लाह ताला ने इंसान को, औलाद आदम को फजीलत दी है, सारी मखलूक पर नहीं, क्योंकि ये सबसे मुनासिब जगह थी कि यहाँ पर ये बात आ जाती कि इंसान को दुनिया की सारी मखलूक पर हमने फजीलत दी है। अब बताओ इंसान का क्या हाल होता अगर अल्लाह पाक ये कहता या होता ये बात सच्ची, और ये कह देता तो इंसान ऐसे ही इतना तकब्बुर करता है, ऐसे ही अपने को पता नहीं क्या समझता है, अपने बराबर किसी को नहीं समझता, फिर वो सोचता कि हमारे जैसी तो शान ही किसी की नहीं है पूरी दुनिया में, किसी भी मखलूक की, तो कितना किब्र उसको लाहक हो जाता है, उज़ु बिल्ला। तो बहरहाल ये नुक्ता समझने वाला है, जो अक्सरों को गलत फहमी रहती है कि इंसान अशरफुल मखलूकात है, बेस्ट ऑफ द क्रिएशंस है। कहीं पे भी कुरान और हदीस में बेस्ट ऑफ द क्रिएशंस वर्ड, अशरफुल मखलूकात या अफजलुल मखलूकात अल्फाज नहीं आए हैं। जो आई है बात वो सबसे मुनासिब जगह ये है कि यहाँ पे मेंशन होती, लेकिन यहाँ पर भी क्या मेंशन हुआ है कि हमने बहुत सारी मखलूक पर फजीलत दे रखी है। तो अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत सारी नॉन मखलूक पर फजीलत दे रखी है, क्या पता कुछ मखलूक ऐसी भी हों जो इंसान से अफजल हों और हमारी नॉलेज में नहीं है। और कुछ स्कॉलर्स की ओपिनियन है कि जिब्रील, मिकाइल, इसराफील ये इंसान से अफजल हैं। तो बाहर फरिश्तों का सजदा कराए तो क्या था आदम के अंदर रूह फूकने के बाद, लेकिन ये अल्लाह ही बेहतर जानता है कि अल्लाह ताला की नज़र में सबसे अफजल मखलूक कौन सी है, ये सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। और कुरान और हदीस से हमें पता नहीं चलता है
कि इंसान अशरफुल मखलूकात है, वो बेस्ट ऑफ द क्रिएशंस है, बल्कि क्या पता चल रहा है, बहुत सारी मखलूक पर फजीलत है। तो हम लोग के अराउंड बहुत सारे मतलब ऐसे मखलूक हैं अल्लाह ताला की जो जिस पर फजीलत हमारी वाजे है। भाई चौपाए हैं, परिंदे हैं, और ये पहाड़, ये हवाएं, और ये नदी नाले, ये सारी मखलूक पर इंसान को फजीलत नज़र आती है कि इंसान के अंदर है, कि वो सोच है, उसकी फिक्र है, अक्ल है, उसको मतलब वो सही गलत की तमीज़ कर सकता है, उसके पास इल्म है। तो ये चीज़ें इंसान के पास हैं। तो इन तमाम जो नॉन मखलूक हमारे अराउंड है उनमें तो अफजल नज़र आता है बेशक व शुबा, लेकिन इससे ये बात साबित नहीं होती कि वो अफजलुल मखलूकात अशरफुल मखलूकात है। आयत नंबर 71 में फरमाया, यौम नदउ कुल्ला उनासिम बिइमामिहिम, जिस दिन हम बुलाएंगे तमाम इंसानों को उनके सरदारों के साथ। फमन ऊतिया किताबहु बियमीनिहि फौलाइक यक्रऊना किताबहुम वला युज़लमूना फतीला, तो जिसको दिया जाएगा उसका आमाल नामा उसके दाहिने हाथ में, तो ऐसे लोग पढ़ेंगे अपने नामा आमाल को और उन पर जुल्म ना किया जाएगा धागे के बराबर। अब देखिए अल्लाह ताला अपना एहसान याद दिलाकर आखिरत की बाजपुर्स पर स्विच हो गया, और ये स्विच नहीं है, ये इसका करेक्ट सीक्वेंस है। कुरान में आपको ये तरतीब और जगहों पर भी मिलेगी कि कहीं पर अल्लाह ताला अपनी नियमतें या अपने एहसानात याद दिलाता है, तो जाहिर सी बात है ना, ये भी याद दिला देगा कि ये जो नियमतें दी हैं हमने तुमको, उसको इस्तेमाल करो, खुश हो, ठीक है, लेकिन याद रखो कि सवाल भी होगा इसके बारे में तुमसे, पूछा जाएगा। जो नियमतें दी हैं, वो जो तुमको इतनी सारी नियमतें दे रखी थी, तुम्हारी सेहत, तुम्हारे आँख, कान, नाक, हाथ, पैर, और तुम्हारी हेल्थ, और तुम्हारे लिए फूड, और तुम्हारे लिए वाटर, तुम्हारे लिए ऑक्सीजन, और सारी चीज़ें जो दे रखी हैं, उसके बारे में सवाल भी किया जाएगा कि उनका इस्तेमाल कहाँ किया, अल्लाह की फरमाबरदारी में किया कि रब की नाफरमानी में किया, सवाल भी किया जाएगा। तो देखिए उसकी अगली आयत ये आ गई है कि आखिरत के मुतालिक कि जिस दिन हम बुलाएंगे तमाम इंसानों को उनके सरदारों के साथ। यहाँ पे एक फरमाया भी इमामहिम, उनके सरदारों के साथ। अब इमाम जो लफ्ज़ यहाँ पर आया है इसमें मुख्तलिफ आरा हैं और सब एक साथ भी मुराद हो सकती हैं। कुछ कहते हैं कि इमाम से यहाँ पर मुराद है सरदार यानी लीडर्स से, कुछ कहते हैं कि यहाँ सरदार से मुराद है किताब शरीयत जैसे हमारे लिए कुरान, कुछ कहते हैं कि यहाँ पर इमाम से मुराद है जो इंसान का नामा आमाल है, वो जो आमाल नामे की जो किताब है, डीड्स बुक, बुक ऑफ डीड्स, वो मुराद है। तो ये बहरहाल ये तीनों भी मुराद हो सकती है, क्योंकि इसमें मज़ायका नहीं कि इंसान अपने अपने इमाम, अपने अपने लीडर के साथ खड़ा होगा। ये कुरान हकीम में दीगर मकाम से बिल्कुल वाज़े है, जैसे कि फरमाया सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 41 में, फ़कैफ़ इज़ा जिना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीद व जिना बिका अला उलाई शहीदा, बस क्या हाल होगा तुम्हारा उस वक्त जब हम हर उम्मत में से एक गवाह खड़ा करेंगे, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको इनके खिलाफ गवाह बना कर लाएंगे। तो यहाँ पर ये जो गवाह है ये नबी है और ये इमाम वही है कि हर उम्मत के साथ एक गवाह, एक इमाम होगा। तो हर उम्मत का नबी उसके साथ होगा, और अच्छे लोगों का लीडर अच्छा लीडर उनके साथ होगा, बुरे लोगों का बुरा लीडर उनके साथ होगा, फिरौनियत करने वाले लोगों का लीडर फिरौन होगा, और हक की तरफ बुलाने वाले दायान जो हैं वो लीडरशिप करेंगे अपने पैरोकारों की, जो हक पर चले उनके कहने पर। बहरहाल तो यहाँ पे वो इमाम लीडर भी मुराद हो सकते हैं, और कौन सी अजीब बात है कि उसी वक्त नामा अमाल भी तो दिया जाएगा, तो जो बुक ऑफ डीड्स है वो भी इमाम की हैसियत से वहाँ पर होगी। तो ये दोनों चीज़ भी एक साथ भी मुराद हो सकती है, कोई हर्ज की बात नहीं है अगर एक से के अलावा ऑल थ्री को भी हम समझ लें कि है मुराद। फरमाया कि जिसका नामा अमल उसके दाहिने हाथ में दिया जाएगा तो वो उसको पढ़ेगा, यानी खुश होकर पढ़ेगा,
ये सूरह अल हाक्का सूरह नंबर 69 की आ नंबर 19 से 23 में और सूरह इंशिकाक सूरह नंबर 84 की आ नंबर 7 से 13 में ये बात वाजे आई है। तफसील से पढ़ लीजिएगा कि जिसका नामा अमल उसके दाहिने हाथ में मिलेगा वो खुश हो जाएगा, खुश खुश उसको पढ़ेगा और हर एक को दिखाता फिरेगा, देखो मेरा नामा अमल, देखो मेरा अमाल नामा मेरा, तो मतलब उसमें खुशखबरी होगी तो उसका चेहरा चमकने लगेगा और सबको दिखाता फिरेगा क्योंकि वह अच्छे अच्छे काम करता था, उसका बदला अब उसको मिलने वाला है अच्छा जन्नत की शक्ल में। और जिसका नामा अमल उसको बाएं हाथ में दिया जाएगा तो वो इतना अफसोस और गम में डूब जाएगा और छुपने लगेगा, वो अपने पीठ के पीछे उसको छुपा लेगा और वो लोगों को दिखाने से बचेगा और शर्मिंदगी और जिल्लत उसके ऊपर एकदम छा गई होगी। तो ये अंदाज होगा नामा अमल मिलने के बाद लोगों का, ये हाल होगा। तो फरमाया कि यहाँ पर सिर्फ नेकोकारों का जिक्र हुआ है कि जो ऊपर जो एहसानात हमने किए हैं उसकी जो शुक्रगुजारी करते हैं तो उनका नामा अमाल उनके दाहिने हाथ में मिलेगा। तो ये बहुत बड़ी एजाज़ की बात है और ये बहुत बड़ी कामयाबी की बात है। इनफैक्ट अल्टीमेट सक्सेस यही है कि नामा अमाल दाहिने हाथ में मिले ताकि इंसान कामयाब होने वालों में शामिल हो जाए। तो इन जो अल्लाह ताला ने अपनी नियमतें याद दिलाई है ना, तो इसकी जो भी शुक्रगुजारी करते हैं उनका नामा अमल दाहिने हाथ में मिलेगा और फिर वो दिखाता फिरेगा खुश खुश कि देखो मेरा नामा अमल। और फरमाया कि एक ज़रा सा भी उसके ऊपर मतलब फतील के बराबर भी जुल्म ना किया जाएगा। फतील उस धागे को कहते हैं जो खजूर की गुठली के ऊपर होता है, एक पतला सा एकदम बारीक सा धागा। यहाँ पर मुराद ये है कि ज़रा सा भी जुल्म नहीं होगा, फतील के बराबर भी नहीं, मतलब इतना ज़रा सा बिल्कुल बारीक सा भी इतना सा भी जुल्म किसी के साथ नहीं होगा, चाहे वो नेकोकार हो चाहे बदकार हो, दोनों के साथ किसी किस्म का जुल्म नहीं होगा। आगे फरमाया आयत नंबर 72 में वमन काना फी हादही आमा फहुवा फिल आखिरति आमा वअदल्लु सबीला, और जो कोई इस दुनिया में अंधा रहा वो आखिरत में भी अंधा होगा और राह से बहुत दूर भटका हुआ। अब अल्लाह सुब्हान तआला फरमा रहे हैं कि इस दुनिया में जिसने अपने आप को हिदायत से अंधा कर लिया था, अल्लाह ताला ने इतनी सारी नेमतें उसके ऊपर की, पूरी कायनात और फिज़ा में तौहीद तौहीद की बहुत सारी दलीलें बिखेर कर छोड़ दी और उसके अंदर हक बात हक और नाहक की पहचान वदियात कर दी, नेकी और बदी की पहचान डाल दी, सारा कुछ डालने के बाद उन सब चीज़ को उसने अनदेखा किया यानी अंधा हो गया। अल्लाह ताला के एक होने का सबूत हर तरफ से मिलता है, उसके बाद भी अगर कोई शिर्क कर रहा है तो मतलब वो अंधा हो गया है, वो देख कर भी अनदेखी कर रहा है कि लहुम कुलूबुल ला यफ़क़हून बिहा, कि उनके दिल हैं पर उसे समझते नहीं हैं, और वलहुम आयुनुल ला यबसिरून बिहा, और उनकी आँखें हैं पर उनसे देखते नहीं हैं, वलहुम आज़ानुल ला यस्मऊन बिहा, और उनके कान हैं लेकिन उससे सुनते नहीं हैं। दालिक कल अनआम कि ये चौपाए हैं चौपाए, उलाइक कल अनआम बल हम अदल बल्कि उससे भी ज़्यादा गुमराह। सूरा आराफ सूरा नंबर 7 आयत नंबर 179। तो ये जो आँखें हैं ये देखने के लिए अल्लाह ताला ने दी हैं और दिल की आँखें वो खुली रखेंगी तभी इस आँखों से देखना कोई फ़ायदा देगा हिदायत के लिए। तो जिसने भी हिदायत के लिए अपनी आँखों को मूंद लिया, अपनी आँखों पर पर्दा डाल लिया, अंधा हो गया, तो रोज़े आखिरत वाक़ईतन वो अंधा होकर उठेगा, उसे कोई रास्ता नहीं सुझाई देगा, वो बहुत ज़्यादा मतलब मज़लूम जैसी हालत हो जाएगी उसकी। और वो अंधा इस चीज़ से भी हो जाएगा कि उसको दीदारे इलाही हो सके, और वो अंधा इससे भी हो जाएगा कि उसको कोई भी नियामत मिल सके और उसको नियामत से मुतमत्तो हो सके, वो जन्नत की नियामतें देख सके, वो उससे अंधा हो जाएगा। कहने का मतलब वो नियामतें उसको वहाँ पर नहीं मिलेंगी। तो जान के भी अनजान होना ये अंधेपन की बात हो गई और इस तरह का अंधा आखिरत में वाक़ईतन अंधा करके उठाया जाएगा। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम।
आमीन। अल्लाह सुब्हान तआला हम सबको कुरान मजीद पढ़ने, समझने, अमल करने, गौर व फिक्र करने की तौफीक अता फरमाएँ। जो लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं वो लोग असमा शम्स चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें जो भी करंट अपलोड्स हैं उसके। और ये जो वीकली दरस कुरान हो रहा है यूट्यूब और फेसबुक पर लाइव, उसके भी नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो प्लीज़ अब हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। वस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।